मेरे प्यारे आकाश जी, प्लीज पिक अप द कॉल। आपका चाहने वाला आपको दिल से याद कर रहा है आकाश जी। अपना कॉल उठाइए ना आकाश जी। प्लीज पिक अप द कॉल, प्लीज पिक अप द कॉल। आई लव यू आकाश जी। चांदनी चांद से होती है, सितारों से नहीं। और मोहब्बत आपसे है आकाश जी, किसी और से नहीं। प्लीज पिक अप द कॉल, प्लीज पिक अप द कॉल। आई लव यू आकाश जी।